ये 5th जनरेशन का इंजन है, 5.3 लीटर GM का। आई वाह, ओह धुआं, क्या बात है। ओ तेरे की सब जाम पड़ा है, देखो कैसे ऑयल निकल रहा है इसमें से। ये है GMC का 5th जनरेशन का इंजन, 5.3 लीटर V8 GDI गैसोलीन डायरेक्ट इंजेक्शन। ये देखो GDI यानी गैसोलीन डायरेक्ट इंजेक्शन होता है इसमें। एयर फ्यूल का मिक्सचर जैसे आम इंजन में होता है वो नहीं होता है, ये डायरेक्ट इंजेक्शन होता है कंबस्टन चैम्बर में। तो इस इंजन को जो है अभी मैं खोल रहा हूँ क्योंकि इसका सिलेंडर नंबर 7 जो है वो काम नहीं कर रहा है। काम इसलिए नहीं कर रहा है क्योंकि वाल लिफ्टर जो है इसका वो फेल हो चुका है। सिलेंडर नंबर 7 का पूरे 16 वाल लिफ्टर नए डालूंगा, इधर के भी और उधर के भी। तो अभी इसके हम हेड खोलते हैं इंजन के। ये वाला इसका वाल लिफ्टर है जो निकल नहीं रहा है, बहुत ज़्यादा जाम है अंदर, पता नहीं क्या मसला है, इसी पर इशू था। अब हम इसकी कैम चेक कर लेते हैं अच्छे से। भाई पूरा इंजन डिसअसेंबल कर दिया इसका, देखो बहुत बुरी सिलिकॉन लगी हुई थी पहले भी, बहुत कचरा काम हुआ था इसमें। अब करेंगे अच्छे से काम इसका सारा। हेड भेज दिए मखरता होने के लिए, अभी बस इसमें ऑयल पंप डालना है नया और सारे वाल लिफ्टर डाल लेना है और हेड रख देने बस। बाकी क्लीन करके सब कुछ कंपनी के जैसे जेन्युइन काम करेंगे अभी इसमें, साफ़ करके बढ़िया। अभी इंजन की शक्ल देखो कैसी है और बाद में देखना कैसी होती है। क्लीनिंग चल रही है भाई अभी इंजन की, क्लीनिंग प्रोसेस है ये। के वाल लिफ्टर हैं जो कि मैंने ओवरनाइट ऑयल में जो है डिप करके रख दिए थे, ये देखो। अब जो हम इसको इंस्टॉल करेंगे तो इंशाल्लाह बढ़िया परफॉर्मेंस आएगी। और बाकी हमारा सारा सामान है, सब कुछ रेडी है पूरा। ये देखो रॉकर वगैरह सारी चीज़ें, इंजन भी हमारा रेडी हो चुका है। अब इसको क्लीन कर लिया हमने धो के बढ़िया करके। अब इसमें जो है इंस्टॉल करने जा रहे हैं, फिर उसके हेड वेट लगा देंगे। हेड भी हमारे ये रखे हैं रेडी हो करके, देखो। तो ये देखिए इस तरह से वाल लिफ्टर ऑयल में से निकाल करके कितना मज़ा आ रहा है, ऐसा लग रहा है जैसे गुलाब जामुन निकाल रहा हूँ। ऑयल पंप लगा दिया भाई हमने, न्यू ब्रांड इसमें। ये 5th जनरेशन का इंजन है, 5.3 लीटर GM का। 2014-15 से लेकर के 2023 तक यही है और 25 तक भी यही रहने वाला है आई होप। सिलिकॉन लगा लिया है बहुत अच्छे करके, देखो ऑयल पेन पर। और अब ऑयल पेन लगाने के लिए जा रहा है, रेडी है, करेक्ट है सारी चीज़ें। ओके, सबसे पहले सारे बोल्ट लगा लेंगे, उसके बाद में जो है इसको टाइट करना है। तो इंजन रेडी है भाई अपना इंस्टॉलमेंट के लिए, कंप्लीट हो गया था इंजन। और ये अपनी गाड़ी है जिसमें इंजन लगाने के लिए जा रहा है। ये रिसेंटली बारिश हुई थी बहुत ज़्यादा दमदम में, तो ये पूरी पानी के अंदर चली गई थी गाड़ी। तो सब इसका इंजन गेयर दोनों चीज़ें ख़राब हो गई। तो पहले इंजन लगा रहे हैं हम इसमें, बाद में गेयर लगाएंगे। नई गाड़ी है यार, बिल्कुल अफसोस होता है जब ऐसी गाड़ियाँ ख़राब होती हैं। सही है दोनों तरफ से? हाँ सही है। कि जो मैन पुल्ली नहीं लगानी, बाद में लगाएं क्योंकि स्पेस नहीं होता है। और स्लोली पीछे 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 टच हो रहा है शील्ड पे। चलो सही है, ओके ओके ओके, करो डाउन। मियाँ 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 हबीबी नंबर 1। अभी इसकी बाकी फिटिंग करते हैं। ये AC कंप्रेशर वगैरह है और सारी चीज़ें, वाटर पंप, सारे मैन पुल्ली, सारा सामान लगाते हैं, वायरिंग शायरिंग सेट करते हैं। फिर उसके बाद में लास्ट में हम इसमें गियर लगा देंगे। वाटर पंप में इसका साउंड थी तो वो खोल लिया है। फ्यूल इंजेक्शन रहेगा है, वो GDI कहते हैं यानी गैसोलीन डायरेक्ट इंजेक्शन। जैसे डीजल की गाड़ियों में डायरेक्ट इंजेक्शन होता है ना पिस्टन पर, उसी तरह से इसमें भी होता है। नई टेक्नोलॉजी की जो भी जितनी भी GDI गाड़ियाँ चल रही हैं तो उससे इंजन की परफॉर्मेंस बहुत अच्छी हो जाती है। और कई इंजन में तो ट्विन जो है स्प्रे होता है, यानी एक बार एयर फ्यूल के साथ में होगा, फिर एक बार जब
पावर स्ट्रोक होगा तब स्प्रे होगा उसका पेट्रोल का। इन्हें बहुत हल्के से टाइट करना है, ज़रूरत से ज़्यादा टाइट नहीं करना है। इंजन स्टार्ट करने के लिए जा रहे हैं हम। इसका काम जो है लगभग हमने कर दिया है, जो कि स्टार्टिंग पोजीशन पर लाने के लिए होता है इंजन को। बाकी और सामान लगाया नहीं है अभी, क्योंकि पहले इंजन स्टार्ट करके देखेंगे। तो भाई एक दो बार स्विच लगाओ और क्रैंकिंग करो, देखो क्या पोजीशन है इंजन की, क्या कहानी है। सेल्फ नहीं ले रहा, ओह सेल्फ का मुश्किल है। इसका जो है ये स्टार्टर ख़राब था, देखो पूरा जल चुका है अंदर से। तो इसका स्टार्टर चेंज किया है, दूसरा स्टार्टर लगाया अभी। तो अब स्टार्ट करते हैं हम इसको। इंजन स्टार्ट हो गया, होगा। करो एक बार और। मुझे तो इसके इंजेक्टर में फॉल्ट लग रहा। तो भाई इंजन स्टार्ट नहीं हुआ है, हो सकता है इसके फ्यूल टैंक में पानी हो, तो अब कल सुबह देखेंगे। इसकी फ्यूल लाइन डिस्कनेक्ट करके वहाँ से कल सुबह देखते हैं। अभी इसको छोड़ देते हैं ऐसे। तो कल जो है हमने इसका काम यहाँ तक छोड़ दिया था। अभी इसमें हमने लगा कर देखा है पाइप के, इसकी पेट्रोल की। इसमें लगाओ स्विच कि पानी तो नहीं है, ये चेक करने के लिए। खलास बस खलास। पेट्रोल में तो कहीं पानी का असर दिखाई नहीं दे रहा है, एकदम ठीक है, यानी मुश्किल कुछ और है फिर। तो काफ़ी कोशिश के बाद जो है भाई इंजन स्टार्ट नहीं हो रहा है। तो इसका जो है इंजेक्टर चेंज करने के लिए जा रहे हैं हम। दूसरे इंजेक्टर लगाएंगे इसमें, क्योंकि पहले इंजन के साथ के इंजेक्टर लगा दिए थे हमने अपने वाले। अभी कस्टमर के इंजेक्टर लगाएंगे जो उसके पुराने इंजेक्टर है। सो इसके ये वाले इंजेक्टर हैं जो हमने निकाले हैं अभी, और ये हम इसमें लगाने के लिए जा रहे हैं जो इसके पुराने इंजन के थे। क्योंकि सारी चीज़ें हमने चेक की थी तो हमें मालूम है डाउट इसी पर था, तो हमने यही चेंज कर दिया। डाउट वाला काम नहीं करना है। मैंने दिखाया इसलिए नहीं आपको कि कैसे मैंने स्टार्ट किया था। मैंने पेट्रोल थ्रोटल बॉडी के थ्रू डालकर इसको स्टार्ट किया था, तो ठीक स्टार्ट हो रहा था। वो इसलिए नहीं दिखाया कि आप लोग ऐसे करने की कोशिश करो, बहुत ज़्यादा रिस्की काम होता है वो। तो कभी पता चले काम ख़राब हो गया तो बोलो भाई उसकी वीडियो में देखा था, इसलिए फ़िलहाल मैंने बता दिया है आपको। ओए वाह, माशाअल्लाह, वाह, इंजन स्टार्ट हो गया भाई परफेक्टली हमारा। देखो माशाअल्लाह तबारक अल्लाह। खलास तफ़े ऑफ लाइट वाइट सब सही है। सो सामान इसका सारा आ गया है नया। वाटर पंप, टेंशनर, एयर फिल्टर, होज वगैरह सारी चीज़ें नई आ गई हैं। कार हमारी भाई कंप्लीट हो गई है, सारा सामान एकदम लगा दिया है हमने इसका। आई वाह, ओहो बहुत ज़्यादा धुआं आ रहा है भाई वाइट, क्योंकि इसके अंदर जो है पानी था ना, पहले पानी में गए हुई थी। ये देखो क्या हाल हो रहा, पानी वगैरह चला गया था डैनमो में। बहुत ज़्यादा साउंड आ रही है डैनमो के बैरिंग की। ओह धुआं, क्या बात है। तो इसकी जो है ये चेक इंजन की लाइट जो है ब्लिंक कर रही कंटिन्यूसली। इट्स मीन के कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है अभी। तो स्कैनर लगा कर देखते हैं, और अभी चली गई वो लाइट। देखो ऐसा लग रहा है जैसे कोई सिलेंडर इसका प्रॉपर काम नहीं कर रहा है, सीधा नहीं इंजन। तो अभी चेक करके देखते हैं क्या इशू है। तो इसकी सारी कॉइलें वगैरह मैंने चेक करके देख ली, लेकिन इंजन अभी भी सीधा नहीं चल रहा है। ये देखो इतना मिसफायर दिखा रहा है, और इंजन के अंदर एक घुटन सी है। धुआं बहुत ज़्यादा है, अभी भी वाइट स्मोक, जैसे कि इसके अंदर कुछ भरा हुआ है मफलर के या कैटेलिटिक कन्वर्टर के, बिल्कुल चौक है। तो चेक करते हैं, काफ़ी टफ टास्क है ये। बाकी कोई फॉल्ट कोड कुछ नहीं दिखा रहा है, सारी चीज़ें नॉर्मल आ रही हैं। देखो सब चीज़ें नॉर्मल है, कोई चेक इंजन माल फंक्शन की लाइट भी नहीं आ रही, यानी फॉल्ट कुछ हो रहा है। देखो कितना वाइब्रेशन आ रहा है गाड़ी में, कैसे हिल रहा है पानी। तो अभी चेक करता हूँ मैं इसका गुजूस खोल के चेक करता हूँ, इसका एग्जॉस्ट खोलता हूँ और फिर चेक करता हूँ क्या निकलता है। तो तेरे की सब जाम पड़ा है, देखो कैसे ऑयल निकल रहा है इसमें से, देख रहा है। और ये भी पूरा सब इसके अंदर से भी कचरा निकल रहा है, यानी पूरा मफलर वगैरह ये बंद है, इसका क्लोज है। तो इंजन बंद करता हूँ मैं और पहले इसको खोल के देखता हूँ। यहाँ से खोलूँगा तो शायद इंजन सही हो जाएगा। इसी की जो घुटन हो रही है, बाकी सारी और कुछ नहीं है इसमें।
ओहो, बिल्कुल डायरेक्ट ऑयल गिर रहा है भाई इस पर से, बहुत ज़्यादा मुश्किल है। पूरा डायरेक्ट ऑयल गिर रहा है। ये देखो क्या हाल हो रहा है। इधर का सही है लेफ़्ट साइड का, ये राइट का ही जो है बिल्कुल डायरेक्ट ऑयल आ रहा है इसमें से। क्या इशू हो सकता है भाई? अब इसका हेड खोलता हूँ, उसके बाद पता चले क्या मसला है। देखो इतनी मेहनत के बाद यार, चलो खैर कोई बात नहीं, ट्राई करते हैं। यही है भाई मैकेनिक की, परेशानी आ जाती है और मेरे नसीब में कुछ ज़्यादा ही मुश्किल आती है ताकि मैं ज़्यादा से ज़्यादा सीख सकूं, है ना। तो अभी ये कुछ नई चीज़ सिखा के जाएगा, जैसे पहले वो कैडिलैक सिखा कर गई थी। खैर चलो अभी इसका हेड खोलते हैं।